तो दोस्तों मैं आज आपको ऐसा क्लिप दिखाने वाला हूँ जिसे देखने के बाद आप भावुक हो सकते हैं या तो डर महसूस कर सकते हैं, जो काफ़ी अच्छी बात है। तो देख सकते हैं आप स्क्रीन पे या जानवर जो प्यासा है, आप जानते हैं गर्मी के दिन काफ़ी जानवर मर जाते हैं यार पानी के कारण, पर देख सकते हैं आप पुलिस ऑफिसर खुद भी गर्मी में रहकर बैठ गया जानवर का मदद कर रहा है। तो यह वीडियो देखने के बाद देख सकते हैं आसपास के लोग या कैमरा में कैप्चर कर रहे हो, तो यार आप भी अगर इस तरीके के कहीं पे तो अपना हाथ जरूर बढ़ाएं जानवर की और जो मदद की गुहार कर रहा हो। तो यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप शेयर जरूर से ज़रूर करें।